Welcome back to this channel, Rise Up with Maths. My name is Rahim Samnani, and in this video, we will solve question number 3 of 1.1 exercise. There are 20 questions in question number 3. We have already covered the first 10 in our previous video. So in this video, we are going to see the next 10 from question number 11 till question number 20. So let's get started. Okay, so let's start with question number 11. Question number 11 is, differentiate the following with respect to x, e to the power root x plus 1 upon e to the power root x minus 1. Okay, ye function ko apan y likh lenge, y equals to e to the power root x plus 1 upon e to the power root x minus 1. Okay, now let's differentiate it. Dekho, do function hai, u by v form hai. Okay, so what is u by v rule? V into derivative of u minus u into derivative of v upon v square. Okay, so yoinga dy by dx equals to v into derivative of u minus u into derivative of v upon v square. All right, ye wala as it is. Derivative of e to the power root x. E to the power x का derivative क्या होता है? E to the power x. So, e to the power root x का derivative होएगा e to the power root x. Okay? But यहाँ पर x नहीं है, root x है. तो root x का derivative is 1 upon 2 root x. Okay? And plus 1 is constant. So, constant का derivative is 0. ये minus, ये वाला as it is. Okay? Now, take the derivative of this. E to the power root x है again. So, e to the power root x का derivative is e to the power root x. यहाँ पर x नहीं है, root x है, तो root x का derivative is 1 upon 2 root x. 1 is constant, so constant का derivative is 0 upon denominator as it is. Alright, अभी यहाँ पर देखो आप, e to the power root x और 1 minus 2 root x यहाँ पर भी है, और e to the power root x into 1 upon 2 root x इधर भी है. ठीक है, so ये दोनों भी जगह पे, तो इसको अपन common ले लेंगे. E to the power root x into 1 is e to the power root x upon 2 root x. ठीक है? Yes. तो सबसे पहले ये जो denominator में है, इसको आपने ऐसा लिखे 1 upon e to the power root x minus 1 whole square. और यहाँ से अभी आपन इसको common लेंगे. ठीक है? So e to the power root x upon 2 root x. ठीक है? ये इधर से और इधर से आपने common लिए, तो इधर क्या बचेगा? E to the power root x minus 1. ठीक है? माइनस और इधर बचेगा e टू द पावर रूट एक्स प्लस 1. ओके, नाउ नेक्स्ट स्टेप इज ये पूरा एज इट इज रहेगा, ये ब्रैकेट को आप ओपन करो. ठीक है, ये पूरा एज इट इज, ये e टू द पावर रूट एक्स माइनस 1, ये हो जाएगा माइनस e टू द पावर रूट एक्स माइनस 1, माइनस e टू द पावर रूट एक्स माइनस 1. ओके, अभी आप इसको और इसको कैंसिल कर सकते हैं. ऑलराइट, अभी देखो माइनस 1 इंटू माइनस 1 माइनस 1 इज माइनस 2. ओके, तो माइनस टू इंटू ये न्यूमरेटर को पूरा मल्टीप्लाई करो, तो ये हो जाएगा माइनस टू ई टू द पावर रूट एक्स. ओके, माइनस टू मल्टीप्लीकेशन में था, तो माइनस टू ई टू द पावर रूट एक्स अपॉन डिनोमिनेटर में क्या बचेगा? टू रूट एक्स, टू रूट एक्स इंटू ई टू द पावर रूट एक्स माइनस 1 होल स्क्वायर. ऑलराइट, अभी आप ये टू और ये टू को कैंसिल कर दो, तो फाइनली बचेगा माइनस ई टू द पावर रूट एक्स अपॉन root x e to the power root x minus 1 whole square. So this is our answer. All right, take the screenshot. Our next question is question number 12. Question number 12 is, differentiate the following with respect to x, log of tan cube x into sine raised to power 4x into x square plus 7 whole raised to power 7. Okay, so dekho, before we start this, let us understand some of the properties of log. जैसे देखो ये वाली प्रॉपर्टी देखो, सबसे पहले log a into b क्या होता, log a into b is log a plus log b. alright, तो similarly यहाँ पर देखो ये एक function है into ये एक function है into ये एक function है. ठीक है, तो ये क्या होएगा, सबसे पहले आप इसको y ले लो, y equals to ये पूरा as it is, अभी होएगा y equals to, ठीक है, सब into में है तो plus होएगा log of tan cube x plus log of sine raised to power 4x plus log of log of x square plus 7 whole raised to power 7. All right, apne ye wali property use ki, log of a into b is log a plus log b. Okay,
अभी सेकेंड प्रॉपर्टी देखो, लॉग ऑफ ए रेज टू पावर एम है, तो जो एम है ना वो सामने आ जाएगा। जो पावर है एम वो सामने आ जाएगा, तो ये हो जाएगा एम लॉग ए। तो सिमिलरली अभी यहाँ पर देखो, यहाँ पे पावर 3 है, टेन क्यूब एक्स का ये 3 है, तो ये 3 सामने आ जाएगा, तो ये हो जाएगा 3 लॉग ऑफ टेन एक्स प्लस, यहाँ पे 4 सामने आ जाएगा, तो ये हो जाएगा 4 लॉग ऑफ साइन एक्स प्लस, यहाँ पर ये 7 सामने आ जाएगा, तो ये हो जाएगा 7 लॉग ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस 7। ऑल राइट, अभी ये काफी सिंप्लीफाइड हो गया, अभी अपन इसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। सो लेट्स डिफ्रेंशिएट इट। डिफ्रेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू एक्स, वाई का होगा डी वाई बाई डी एक्स इक्वल्स टू, 3 कोएफिशिएंट है एज इट इज, लॉग ऑफ टेन एक्स, ठीक है, लॉग एक्स का डेरिवेटिव इज 1 अपॉन एक्स, तो ये होगा 1 अपॉन टेन एक्स। क्योंकि अपना एक्स यहाँ पर है टेन एक्स। अभी टेन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता, ठीक है, यहाँ पर एक्स नहीं है टेन एक्स है, तो टेन एक्स का डेरिवेटिव इज सेक्स स्क्वायर एक्स। ये प्लस 4 कोएफिशिएंट है तो एज इट इज लॉग ऑफ साइन एक्स, लॉग एक्स का डेरिवेटिव इज 1 अपॉन एक्स, तो ये होगा 1 अपॉन साइन एक्स, साइन एक्स का डेरिवेटिव इज कॉस एक्स। प्लस 7 कोएफिशिएंट एज इट इज, लॉग ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस 7, तो ये होगा 1 अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस 7। यहाँ पर एक्स नहीं है, एक्स स्क्वायर प्लस 7 है, तो इसका डेरिवेटिव लो, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव इज 2x, और प्लस 7 कॉन्स्टेंट है तो कॉन्स्टेंट का डेरिवेटिव इज 0। ऑलराइट, अभी यहाँ पर देखो, ये 3 को आप एज इट इज लिखो, 1 अपॉन टेन एक्स क्या होता है कॉट एक्स, ठीक है, कॉट एक्स को अपन कॉस एक्स अपॉन साइन एक्स लिख सकते हैं, राइट, तो यहाँ पे अपन ने कॉस एक्स अपॉन साइन एक्स लिखे, ये सेक स्क्वायर एक्स है, सेक एक्स को अपन 1 अपॉन कॉस एक्स लिख सकते हैं, राइट, तो सेक स्क्वायर एक्स क्या होगा 1 अपॉन कॉस स्क्वायर एक्स। प्लस 4 एज इट इज, यहाँ पे देखो 1 इंटू कॉस इज कॉस एक्स, सो कॉस एक्स अपॉन साइन एक्स इज कॉट एक्स, तो यहाँ पे आप कॉट एक्स लिख दो, प्लस 7 इंटू 2 एक्स इज 14 एक्स, सो 14 एक्स अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस 7। ऑल राइट, अभी आप ये कॉस एक्स को, यहाँ पे कॉस स्क्वायर एक्स है ना, तो उसके साथ में कैंसिल करो, तो ये हो जाएगा 3 इंटू कॉस अपॉन साइन इज कोसेक एक्स इंटू 1 अपॉन कॉस एक्स इज सेक एक्स प्लस 4 कॉट एक्स प्लस 14 एक्स अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस 7, ठीक है, सो दिस इज वन ऑफ द आंसर, बट देखो ये आंसर ना टेक्स्ट बुक में नहीं है, ठीक है, सो यहाँ पर अपन एडजस्टमेंट करेंगे, आपका ये आंसर आएगा तो भी चलेगा, नहीं तो अभी ये आंसर लाने के लिए ना अपने को इधर कुछ एडजस्टमेंट्स करना पड़ेगा, जैसे देखो ठीक है, ये वाली स्टेप को आप कैंसिल कर दो, यहाँ पर देखो यहाँ पे क्या बचा था, 3 कॉस एक्स तो कैंसिल हो गया था, 1 अपॉन साइन एक्स कॉस एक्स बचा था, है ना, तो ये 1 अपॉन साइन एक्स कॉस एक्स, अभी ना आप यहाँ पे 2 से मल्टीप्लाई कर दो डिनोमिनेटर में, और न्यूमरेटर में भी 2 से मल्टीप्लाई कर दो। अपन ये वाली स्टेप से कंटिन्यू कर रहे हैं, ये 3 एज इट इज, यहाँ पे क्या बचा 1 अपॉन साइन एक्स कॉस एक्स, अभी आप डिनोमिनेटर में 2 से मल्टीप्लाई करो और न्यूमरेटर में भी 2 से मल्टीप्लाई करो। प्लस ये 4x 4 कॉट एक्स प्लस 14x अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस 7, ये एज इट इज रहेगा। ऑलराइट, अभी देखो 2 साइन एक्स कॉस एक्स किसका फॉर्मूला है, साइन 2x का। सो 1 अपॉन साइन 2x, 1 अपॉन साइन 2x को अपन कोसेक 2x लिख सकते हैं, राइट, 1 अपॉन साइन 2x को अपन कोसेक 2x लिख सकते हैं, तो ये कोसेक 2x हो गया, 3 इंटू 2 इज 6 प्लस ये 4 कॉट एक्स प्लस 14x अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस 7, सो दिस इज अवर आंसर एज पर द टेक्स्ट बुक, आई होप इट इज क्लियर। ऑल राइट, नाउ लेट अस लुक एट द 13th क्वेश्चन। 13th क्वेश्चन इज लॉग ऑफ रूट 1 माइनस कॉस 3x अपॉन 1 प्लस कॉस 3x। इसको डिफरेंशिएट करना है, बट बिफोर वी डिफरेंशिएटेड लेट अस सिंप्लीफाइड। सबसे पहले आप इसको वाई लिखो, वाई इक्वल्स टू ये पूरा एज इट इज, ठीक है, ये रूट में है, तो रूट में है तो अपन इसको रूट एक्स को अपन एक्स रेस टू पावर 1 अपॉन 2 लिख सकते हैं, तो सिमिलरली इसको लिखेंगे लॉग ऑफ 1 माइनस कॉस 3x अपॉन 1 प्लस कॉस 3x रेस टू पावर 1 बाई 2। ऑल राइट, अभी देखो लॉग की अपने को एक प्रॉपर्टी पता है, लॉग एक्स रेस टू पावर एम रिया, तो एम सामने आ जाता, पावर सामने आ जाता, तो ये पावर को अपन सामने ले लेंगे, तो ये हो जाएगा 1 अपॉन 2 लॉग ऑफ 1 माइनस कॉस 3x अपॉन 1 प्लस कॉस 3x। अभी देखो लॉग की अपने को और एक प्रॉपर्टी पता है, ठीक है, लॉग ऑफ ए अपॉन बी, लॉग ऑफ ए अपॉन बी क्या होता, लॉग ए माइनस लॉग बी, ठीक है, लेट मी शो यू, देखो ये वाला
log a upon b is log a minus log b. ओके तो सिमिलरली यहाँ पर क्या है log of a upon b. ठीक है तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं log of 1 minus cos 3x minus log of 1 plus cos 3x. ओके ये जो 1 upon 2 है इसको आप as it is लिखो. ओके अभी ये काफी सिंप्लीफाइड हो गया. अभी अपन इसको डिफरेंशिएट कर सकते हैं. सो डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू x y का होगा dy by dx equals to 1 upon 2 as it is. log x का डेरिवेटिव इज log x का डेरिवेटिव इज 1 upon x. तो ये हो जाएगा 1 upon 1 minus cos 3x. ठीक है x नहीं है यहाँ पे 1 minus cos 3x है तो 1 इज कांस्टेंट का डेरिवेटिव 0. cos x का डेरिवेटिव होता minus sin x. ठीक है पर यहाँ पर minus sin है तो minus minus plus sin 3x हो जाएगा. आई होप इट इज क्लियर. आई एम रिपीटिंग वन मोर टाइम. cos 3x का डेरिवेटिव इज ठीक है सॉरी cos x का डेरिवेटिव इज minus sin x. तो cos 3x का डेरिवेटिव क्या होएगा minus sin 3x. ठीक है बट यहाँ पर minus है तो ये माइनस ऑफ माइनस साइन 3x मतलब प्लस साइन 3x हो जाएगा. ओके यस वन मोर थिंग यहाँ पर x नहीं है 3x है तो 3x का डेरिवेटिव इज 3. ओके ये माइनस एज इट इज log ऑफ 1 प्लस cos 3x log x के फॉर्म में तो ये होएगा 1 अपॉन 1 प्लस cos 3x. ओके 1 इज कांस्टेंट cos 3x का डेरिवेटिव इज माइनस साइन 3x और 3x का डेरिवेटिव इज 3. ओके ये 1 upon 2 as it is. अब ये numerator को आप multiply करो तो ये हो जाएगा 3 sin 3x upon 1 minus cos 3x. यहाँ पर minus sign है और यहाँ पे minus sign है तो ये plus हो जाएगा plus 3 sin 3x upon 1 plus cos 3x. alright देखो अभी आपको क्या करना है अभी ना आपको LCM लेना है इधर. ओके यहाँ पे 1 minus cos 3x है यहाँ पे 1 plus cos 3x है तो LCM क्या होएगा 1 minus cos 3x into 1 plus cos 3x. ठीक है अभी देखो ये a minus b a plus b के फॉर्म में है तो what is a minus b a plus b. a minus b a plus b is a square minus b square. ठीक है तो इसको मैंने डायरेक्टली लिखा a square 1 square is 1 minus b square cos तो ये हो जाएगा cos square 3x. alright अभी आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो. ठीक है LCM लिए ना अपन ने तो यहाँ पर होएगा 3 sin 3x को 1 plus cos 3x से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा. सो 3 sin 3x into 1 is 3 sin 3x plus 3 sin 3x into cos 3x is 3 sin 3x cos 3x. alright plus अभी आप इसको इससे मल्टीप्लाई करो तो 3 sin 3x into 1 is 3 sin 3x. ओके फिर 3 sin 3x minus सॉरी 3 sin 3x को फिर माइनस cos 3x से करो तो ये होएगा 3 sin 3x minus cos 3x. तो ये आ गया सॉरी ये हो जाएगा minus 3 sin 3x cos 3x. आई होप इट इज क्लियर. ठीक है आपको बस क्रॉस मल्टीप्लाई करना है. आप एक स्टेप एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं 3 sin 3x से पहले 1 को करो फिर cos 3x से करो और सिमिलरली यहाँ पर 3 sin 3x से 1 को करो और फिर माइनस cos 3x से करो. ओके सो यू विल गेट लाइक दिस. ऑलराइट अभी देखो यहाँ पर 3 sin 3x cos 3x है और यहाँ पर minus 3 sin 3x cos 3x है तो ये पूरा अपन कैंसिल कर सकते हैं. ओके तो इधर क्या बचेगा 1 by 2 और न्यूमरेटर में बचेगा 3 sin 3x plus 3 sin 3x. तो 3 sin 3x plus 3 sin 3x is 6 sin 3x. alright upon 1 minus cos square 3x. ठीक है आपको एक आइडेंटिटी पता है sin square theta plus cos square theta is 1. So sin square theta is 1 minus cos square theta. ठीक है so 1 minus cos square 3x को आप sin square 3x लिख सकते हैं. ओके अभी देखो यहाँ पे sin 3x है यहाँ पे sin square 3x है तो ये sin 3x को ये एक sin 3x के साथ कैंसिल कर सकते हैं तो नीचे खाली sin 3x बचेगा. और एक एक बात यहाँ पे 2 है और यहाँ पे 6 है तो ये 2 1s and 6 3s. ऑलराइट तो यहाँ पर न्यूमरेटर में खाली 3 बचेगा और डिनोमिनेटर में 1 अपॉन साइन 3x है. सो 1 अपॉन साइन 3x को अपन कोसेक 3x लिख सकते हैं तो दिस इज फाइनली 3 इंटू कोसेक 3x. सो दिस इज अवर फाइनल आंसर ऑफ क्वेश्चन नंबर 13. आई होप इट इज क्लियर. राइट नाउ लेट अस लुक एट द 14th क्वेश्चन. 14th क्वेश्चन इज log ऑफ रूट 1 प्लस cos 5x by 2 अपॉन 1 माइनस cos ऑफ 5x by 2.
ठीक है, सो ये जो भी है उसको आप y ले लो, y इक्वल्स टू ये फंक्शन एज इट इज, ऑलराइट। अभी देखो, लॉग ऑफ रूट वन प्लस कॉस 5x/2, ठीक है। यहाँ पर देखो, वन प्लस कॉस टीटा का क्या फॉर्मूला होता, वन प्लस कॉस टीटा का फॉर्मूला है 2 cos² θ/2, ऑलराइट। तो यहाँ पे 1 प्लस cos 5x/2 को अपन 2 cos² θ/2, थीटा बाई टू मतलब 5x/2/2, तो ये हो जाएगा 5x/4, ऑलराइट। तो 1 प्लस cos 5x को अपन ने लिखे 2 cos² 5x/4, ओके, अपॉन यहाँ पर है 1 माइनस cos 5x/2, तो अपने पास में 1 माइनस cos θ का फॉर्मूला है, 1 माइनस cos θ इज 2 sin² θ/2, तो ये होएगा 2 sin² 5x/2/2 इज 5x/4, ऑलराइट। अब ये 2 2 को आप कैंसिल करो, कॉस अपॉन साइन क्या होता, कॉट, ठीक है। सो लॉग ऑफ रूट ये हो जाएगा कॉट स्क्वायर 5x/4, ऑलराइट। अभी अपन ये रूट और ये स्क्वायर और रूट को कैंसिल कर सकते हैं, सो फाइनली वी हैव वाई इक्वल्स टू लॉग ऑफ कॉट ऑफ 5x/4, ठीक है। अभी अपन इसको डिफरेंशिएट कर सकते हैं, सो लेट्स डिफरेंशिएट इट। वाई का होएगा dy/dx इक्वल्स टू ये लॉग एक्स के फॉर्म में है, राइट। तो लॉग एक्स का डेरिवेटिव क्या होता, 1/x, तो ये होएगा 1/cot(5x/4), ओके। अभी cot का डेरिवेटिव क्या होता, -cosec², सो cot(5x) का डेरिवेटिव होएगा -cosec² 5x/4, और 5x/4 का डेरिवेटिव 5/4। आई होप इट इज क्लियर, ठीक है। अभी देखो, 1/cot है, तो 1/cot क्या होता है, tan, ठीक है। tan ऑफ 5x/4 हो जाएगा, tan को अपन sin अपॉन cos लिख सकते हैं, तो यहाँ पे मैंने लिखा sin ऑफ 5x/4/cos(5x/4), ओके, इनटू ये cosec² 5x/4 है, cosec को अपन 1/sin लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा 1/-sin² 5x/4, ऑल राइट। और ये इंटू 5/4 एज इट इज। अभी देखो, ये sin 5x/4 और यहाँ पे sin² 5x/4 है ना, तो एक अपन कैंसिल कर सकते हैं यहाँ से, ऑलराइट। अभी न्यूमरेटर में क्या बचेगा, ये कैंसिल हो गया, तो 1 × 1 × 5 = 5 अपॉन, देखो यहाँ पे नेगेटिव साइन डिनोमिनेटर है, कभी भी नेगेटिव साइन डिनोमिनेटर में नहीं रखने का, आप एक तो न्यूमरेटर में लिख सकते या तो आप बीच में लिखो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर बीच में कर दिया ये साइन, अपॉन यहाँ पे क्या बचा डिनोमिनेटर में, cos(5x/4)-, चले गया यहाँ पर, तो sin(5x/4)-4, ऑल राइट। अभी न्यूमरेटर एज इट इज रहने दो, ये साइन एज इट इज रहने दो, इसको आप थोड़ा शफल करो, ठीक है। तो 4 को आप एन 2 × 2 लिख सकते हैं, sin(5x/4) पहले लिखो cos(5x/4), ठीक है। अभी यहाँ पर देखो, 2 sin(5x/4)cos(5x/4), ये किसका फॉर्मूला है, यहाँ पे देखो 2 sin x × cos x क्या होता, sin 2x, ठीक है। तो सिमिलरली इसको अपन क्या लिख सकते हैं, ये -5/2 अलग लिख दो, 2 sin(5x) × cos(5x) क्या होएगा, sin 2 of 5x/4, ठीक है। sin 2x, यहाँ पर x क्या है, 5x/4, ऑल राइट। अभी ये 2 को ये 4 से आप कैंसिल करो, तो ये 1 जा ये 2 जा, तो फाइनली बचेगा -5/2, और 1/sin(5x/2) है, सो 1/sin को अपन कोसेक लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा cosec(5x/2), ऑल राइट। सो फाइनल आंसर इज -5/2 cosec(5x/2), ऑल राइट। ओके, सो लेट अस सी क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 इज लॉग ऑफ रूट 1 - sin x / 1 + sin x, ठीक है। इसको सबसे पहले आप y ले लो, y इक्वल्स टू ये एज इट इज, ठीक है। अभी y इक्वल्स टू लॉग ऑफ रूट 1 - sin x / 1 + sin x। अभी आप इसके कॉन्जुगेट से इसको मल्टीप्लाई और डिवाइड करो, ठीक है। 1 + sin x का कॉन्जुगेट इज 1 - sin x, तो 1 - sin x से मल्टीप्लाई करो और डिवाइड करो, ओके। सो 1 - sin x × 1 - sin x इज 1 - sin x² और ये a+b a-b के फॉर्म में है, तो a² - b² सो 1² इज 1 -b², यानी ये होएगा sin²x, ओके। अभी ये लॉग ऑफ न्यूमरेटर एज इट इज, 1 - sin²x को अपन cos²x लिख सकते हैं, ओके। तो ये हो गया लॉग ऑफ रूट 1 - sin x होल स्क्वायर अपॉन cos²x।
अभी आप ये दोनों के स्क्वायर से रूट को कैंसिल कर दो, तो फाइनली बचेगा लॉग ऑफ 1 माइनस साइन एक्स अपॉन कॉस एक्स। ठीक है, अभी जो डिनोमिनेटर में है ना वो आप दोनों को भी दे दो, तो ये हो जाएगा लॉग ऑफ 1 अपॉन कॉस एक्स माइनस साइन एक्स अपॉन कॉस एक्स। ठीक है, सो लॉग ऑफ 1 अपॉन कॉस एक्स इज सेक एक्स माइनस साइन एक्स अपॉन कॉस एक्स इज टैन एक्स। ठीक है, अभी ये सिंप्लीफाइड फॉर्म में है, अभी अपन इसको डिफरेंशिएट कर सकते हैं। सो लेट्स डिफरेंशिएट इट। डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू एक्स, वाई का होगा डी वाई बाई डी एक्स इक्वल्स टू, ये लॉग एक्स के फॉर्म में है, तो लॉग एक्स का डेरिवेटिव इज वन अपॉन एक्स, तो ये होगा वन अपॉन सेक एक्स माइनस टेन एक्स। ठीक है, यहाँ पर एक्स नहीं था, सेक एक्स माइनस टेन एक्स था, तो सेक एक्स माइनस टेन एक्स का डेरिवेटिव लो, डेरिवेटिव ऑफ सेक एक्स माइनस टेन एक्स। ऑल राइट, अभी देखो डिनोमिनेटर में क्या है, sec x minus tan x as it is, यहाँ पे 1 है। ठीक है, सो 1 को as it is रहने दो, 1 into इसका जो भी डेरिवेटिव आएगा, तो जो डेरिवेटिव आएगा वो ही रहेगा। ठीक है, तो डेरिवेटिव ऑफ sec x का डेरिवेटिव इज sec x into tan x। ऑल राइट, ये माइनस tan x का डेरिवेटिव इज sec square x, तो ये sec square x। ऑल राइट, ये into 1 था, तो ये जो आया वो न्यूमरेटर में। ओके अभी देखो यहाँ पर sec x है, यहाँ पे sec square x है, तो ना अपन माइनस sec x कॉमन लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे माइनस साइन है ना, तो अपन माइनस sec x कॉमन लेते हैं, क्योंकि अपने को डिनोमिनेटर से कैंसिल करना है, इसलिए अपन माइनस sec x कॉमन लेते हैं। तो माइनस sec x कॉमन लिए इधर, तो इधर क्या बचेगा, माइनस कॉमन में चले गया, तो इधर खाली sec x बचेगा sec x, और इधर क्या बचेगा, अपन ने माइनस sec x कॉमन लिए, तो इसकी साइन माइनस हो जाएंगी, तो ये हो जाएगा माइनस टेन एक्स। ऑल राइट, सेक एक्स माइनस टेन एक्स अपॉन डिनोमिनेटर में क्या है, सेक एक्स माइनस टेन एक्स, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, सो अवर आंसर इज माइनस सेक एक्स। आई होप इट इज क्लियर। ओके, नाउ लेट अस सी द 16th क्वेश्चन। 16th क्वेश्चन इज लॉग ऑफ 4 to the power 2x into, ये एक फंक्शन है, एक्स स्क्वायर प्लस फाइव अपॉन रूट टू एक्स क्यूब माइनस फोर होल रेज टू पावर 3/2। ठीक है, सो जो भी फंक्शन है उसको आप वाई लिखो, वाई इक्वल्स टू ये एज इट इज कॉपी करो। ठीक है, अभी यहाँ पर देखो, ये एक फंक्शन है इनटू ये एक फंक्शन है, तो अपने को लॉग की प्रॉपर्टी पता है, लॉग ए इंटू बी इज लॉग ए प्लस लॉग बी। राइट, तो ये क्या होगा, लॉग ऑफ 4 रेज टू पावर 2x प्लस लॉग ऑफ ये पूरा फंक्शन रेस टू पावर 3/2। ओके, अभी अपने को लॉग की और एक प्रॉपर्टी पता है कि जो पावर में रहता है वो सामने आ जाता। ठीक है, सो ये हो जाएगा 2x log 4 प्लस, यहाँ पे जो पावर में है वो सामने आ गया, तो ये 3/2। ठीक है, अभी ना यहाँ पर देखो लॉग ऑफ ए बाय बी के फॉर्म में है। ठीक है, लॉग ए अपॉन बी क्या होता, लॉग ए माइनस लॉग बी। ठीक है, सो यहाँ पे अपन डायरेक्टली ये पावर में यहाँ पर लाने के बाद में इसको अपन अंदर लेकर जाएंगे, तो ये हो जाएगा लॉग ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस फाइव माइनस लॉग ऑफ 2x³ - 4। ठीक है, और जो पावर में था इधर वो लॉग के सामने आ गया। ठीक है, इफ यू वॉन्ट यू कैन एक्सटेंड वन मोर स्टेप। ठीक है, मैंने यहाँ पे डायरेक्टली किया, ठीक है, लॉग ए माइनस लॉग बी, तो लॉग ए माइनस लॉग बी, और जो पावर में था वो लॉग के सामने आ गया। ऑल राइट, नाउ यहाँ पे देखो 2x log 4 है, तो इसको ना आप 2 log 4 और x को आप बाहर लिखो। ठीक है, तीनों भी मल्टीप्लिकेशन में, तो 2 log 4 और x को आप ऐसा लिखो। ठीक है, क्योंकि मेरे को ऐसा आंसर लाना है, देखो 2 log 4 ऐसा आंसर है। ओके, प्लस अभी ये 3/2 को आप अंदर मल्टीप्लाई करो, तो ये हो जाएगा 3/2 log of x² + 5 माइनस 3/2 × 1/2 इज -3/4। ठीक है, 3 × -1 इज -3, 2 × 2 इज 4, सो -3/4 log of 2x³ - 4। ओके, अभी ये रेडी है डिफरेंशिएशन के लिए, सो लेट्स डिफरेंशिएट इट। डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू एक्स, डी वाई बाई डी एक्स इक्वल्स टू, देखो 2 log 4x, इसका डेरिवेटिव क्या होगा, जैसे 3x का डेरिवेटिव क्या होता है 3, 5x का क्या होता है 5, तो वैसे ही यहाँ पर कुछ है और x है, तो इसका डेरिवेटिव क्या होगा, ये जो है उसके साथ में वो। ओके, तो इसका डेरिवेटिव हो जाएगा 2 log 4। क्लियर, प्लस
ये 3/2 एज इट इज लॉग एक्स के फॉर्म है, तो लॉग एक्स का डेरिवेटिव इज 1/x, तो ये हो जाएगा 1/x² + 5, ठीक है। यहाँ पर x नहीं है, x² + 5 है, तो उसका डेरिवेटिव लो, x² का डेरिवेटिव इज 2x, ओके, 5 इज कॉन्स्टेंट सो 0, माइनस ये 3/4 एज इट इज इंटू लॉग एक्स के फॉर्म में, तो लॉग एक्स का डेरिवेटिव इज 1/x, सो 1/2x³ - 4, ठीक है। अभी इसका डेरिवेटिव लो, 2x³ का डेरिवेटिव इज 6x² - 4 इज कॉन्स्टेंट सो 0, ओके। यहाँ पर अभी अपन कुछ कैंसिलेशन करेंगे, ये 2 और ये 2 कैंसिल होएगा, और यहाँ पर 4 है और यहाँ पे 6 है, ठीक है। सो ये 2s are एंड ये 3s are, ऑलराइट। तो ये हो गया 2 log 4 प्लस ये 3 × x, ठीक है, 2 कैंसिल हो गया ना, तो 3 × x इज 3x/x² + 5 माइनस 3 × 3 इज 9x² / देखो यहाँ पर 2 बचा है ना, और इधर अपन कॉमन लेंगे 2, तो क्या बचेगा, इधर इधर अपन 2 कॉमन ले सकते, इधर इधर x³ - 2 बचेगा, तो जो 2 को कॉमन लिए ना उसको ये 2 से मल्टीप्लाई करो, तो 2 × 2 इज 4 और इधर बचेगा x³ - 2, ठीक है। सो दिस इज अवर फाइनल आंसर, ओके। सो नाउ लेट अस सी द 17th क्वेश्चन। 17th क्वेश्चन इज log ऑफ e टू द पावर x² 5 - 4x होल रेज टू पावर 3/2 अपॉन क्यूब रूट ऑफ 7 - 6x, ठीक है। सो ये जो भी फंक्शन है उसको आप y ले लो, ओके, यस। अभी देखो ये एक फंक्शन है, इनटू ये एक फंक्शन है, और डिवीजन में ये एक फंक्शन है, तो लॉग की प्रॉपर्टी पता है अपने को, तो लॉग को अंदर ले लो, तो ये हो जाएगा लॉग ऑफ ई टू द पावर एक्स स्क्वायर इनटू है तो प्लस लॉग ऑफ 5 - 4x रेज टू पावर 3/2, ये डिवीजन में है, तो माइनस लॉग ऑफ 7 - 6x रेज टू पावर 1/3, ठीक है। ये क्यूब रूट था, तो क्यूब रूट को अपन रेज टू पावर 1/3 लिख सकते, रूट एक्स को अपन एक्स रेज टू पावर 1/3 लिख सकते, तो सिमिलरली इसको अपन लिखे 7 - 6x रेज टू पावर 1/3, ओके, और ये डिवीजन में था, तो यहाँ पे माइनस लॉग ऑफ 7 - 6x रेज टू पावर 1/3 लिखे, ऑलराइट। अभी देखो जो पावर में है उसको आप सामने ला लो, तो ये हो जाएगा x² · log e प्लस 3/2 सामने ला लो, तो ये हो जाएगा लॉग ऑफ 5 - 4x, ठीक है, माइनस ये पावर को सामने ला लो, तो 1/3 लॉग ऑफ 7 - 6x, ठीक है। अभी लॉग इज 1, तो x² · 1 इज x² प्लस ये पूरा एज इट इज 3/2 log 5 - 4x माइनस 1/3 log 7 - 6x, ठीक है। अभी डिफरेंशिएट करो, डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू x, y का होगा dy/dx इक्वल्स टू x² का डेरिवेटिव इज 2x, ओके, x² का डेरिवेटिव इज 2x, सो 2x प्लस ये 3/2 कोएफिशिएंट एज इट इज log x के फॉर्म में, तो log x का डेरिवेटिव इज 1/x, तो ये होगा 1/5 - 4x, 4x का डेरिवेटिव इज, ठीक है, यहाँ पे -4x है, तो -4x का डेरिवेटिव -4 हो जाएगा, ओके, ये -1/3 एज इट इज log x के फॉर्म में है, तो 1/7 - 6x, ठीक है, 1/x, तो 1/7 - 6x, और ये 7 - 6x का डेरिवेटिव लो, तो 7 कांस्टेंट है, -6x का डेरिवेटिव होएगा -6, ऑलराइट। अभी देखो इधर ये 2 और ये 4 को कैंसिल करो, 2 1s are 4 2s are, ये 2x एज इट इज, यहाँ पे प्लस है और यहाँ पर माइनस है, तो 3 × -2 = -6, तो ये -6/ ये 5 - 4x, ओके, यहाँ पर देखो -2 बचा और यहाँ पर माइनस है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये 3 कैंसिल हो गया ना, सो +2/7 - 6x, ठीक है। सो दिस इज अवर फाइनल आंसर, 2x - 6/5 - 4x प्लस 2/7 - 6x, ओके। सो 18th क्वेश्चन इज log ऑफ a टू द पावर cos x अपॉन x² - 3 होल क्यूब इंटू log x, ठीक है। सो जो भी फंक्शन है उसको आप y लिखो, ठीक है, अभी अपने को log की प्रॉपर्टीज पता है ना, तो log को आप अंदर लेकर जाओ, तो ये हो जाएगा log ऑफ a टू द पावर cos x, ये डिनोमिनेटर में है, तो माइनस
है, यहाँ पे दो फंक्शन है तो इसको आप ब्रैकेट में लिखो, माइनस लॉग ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस थ्री होल क्यूब, ठीक है, और ये दोनों मल्टीप्लीकेशन में नीचे, तो प्लस लॉग ऑफ लॉग एक्स। ऑल राइट, अभी देखो जो पावर है उसको आप सामने ले लो, तो ये हो जाएगा कॉस एक्स लॉग ए माइनस, ठीक है, ब्रैकेट को ओपन कर रहे हैं अपन, माइनस पावर सामने आ गया तो थ्री लॉग ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस थ्री, और ये माइनस प्लस माइनस हो जाएगा माइनस लॉग ऑफ लॉग एक्स। ठीक है, अभी आप इसको डिफ्रेंशिएट करो, तो y का होगा dy by dx equals to, yes, यहाँ पर देखो cos x into log a है, ठीक है, log a में यहाँ पर कोई वेरिएबल नहीं है, मतलब ये कोई फंक्शन नहीं है, ठीक है, सो log a को आप सामने लिखो तो एज ए कोएफिशिएंट रहेगा ये, तो कोएफिशिएंट को अपन एज इट इज लिखते हैं, तो log a को आप एज इट इज लिखो, ठीक है, और cos x का डेरिवेटिव इज माइनस साइन x, तो ये माइनस साइन x, ऑलराइट, ठीक है। सपोज अगर आप इसको कांस्टेंट ट्रीट करते हो, इसका डेरिवेटिव जीरो ले लेते तो ये पूरा जीरो हो जाता ना, तो वैसा अपन नहीं लेने का, जो भी है इसको आप सामने ले लो, तो एज ए कोएफिशिएंट रहेगा, कोएफिशिएंट को एज इट इज लिखो, कॉस एक्स का डेरिवेटिव इज माइनस साइन एक्स, माइनस थ्री ये लॉग एक्स के फॉर्म में है, तो लॉग एक्स का डेरिवेटिव इज वन अपॉन एक्स, सो वन अपॉन एक्स स्क्वायर माइनस थ्री, ठीक है, और फिर एक्स स्क्वायर माइनस थ्री का डेरिवेटिव, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव इज टू एक्स माइनस थ्री कॉन्स्टेंट, माइनस लॉग एक्स के फॉर्म में है, ठीक है, सो लॉग एक्स का डेरिवेटिव इज वन अपॉन एक्स, सो वन अपॉन लॉग एक्स, ठीक है, अब यहाँ पे एक्स नहीं है, लॉग एक्स है, तो लॉग एक्स का डेरिवेटिव अगेन इज वन अपॉन एक्स। ऑलराइट, अभी यहाँ पे देखो माइनस है यहाँ पर, इसको आप साथ में लिखो मल्टीप्लीकेशन में ना, तो माइनस लॉग ए इंटू साइन एक्स, ठीक है, माइनस साइन आपने सामने दे दिए, माइनस लॉग ए इंटू साइन एक्स, माइनस थ्री इंटू टू एक्स हो जाएगा माइनस सिक्स एक्स अपॉन एक्स स्क्वायर माइनस थ्री, माइनस वन इंटू वन इज वन अपॉन लॉग एक्स इंटू एक्स एक्स लॉग एक्स, ठीक है, सो दिस इज अवर फाइनल आंसर। ओके, सो नाउ लेट अस लुक एट द 19th क्वेश्चन। 19th क्वेश्चन जो है ना ये थोड़ा डिफरेंट है, ठीक है, यहाँ पे लॉग की कुछ एक अलग प्रॉपर्टी यूज होने वाली है। So the question is y equals to 25 to the power log of sec x, base में 5 है, minus 16 to the power log of tan x, और base में 4 है, ठीक है, so before we start doing this, let us discuss this unique property of log. देखो यहाँ पर है a to the power log x, और base में a है, ठीक है, so ऐसा जब भी रिया तो इसकी value x आती, ठीक है, देखो a to the power log x और लॉग के बेस में a है तो इसकी वैल्यू x आती है, ठीक है, लॉग के साथ में यहाँ पर जो भी रिया वो उसकी वैल्यू आती है, ठीक है, सो यहाँ पर जो है ना उसको अपन ये फॉर्म में कन्वर्ट करने की कोशिश करते पहले। ओके, सो ये हो जाएगा y इक्वल्स टू 25 को अपन 5 स्क्वायर लिख सकते हैं, तो ये 5 स्क्वायर ये लॉग ऑफ sec x बेस में 5 एज इट इज माइनस 16 को अपन 4 स्क्वायर लिख सकते हैं, सो 4 स्क्वायर लॉग ऑफ tan x और बेस में 4। ऑलराइट, देखो अभी ये 5 का ना 2 भी पावर है और ये भी पावर है, ठीक है, सिमिलरली 4 का ये 2 भी पावर है और ये भी पावर है, ठीक है, तो देखो अपने को ये भी पता है a रेस टू पावर m रेस टू पावर n रिया, तो उसको अपन a रेस टू पावर n रेस टू पावर m लिख सकते हैं, ये पावर को अपन एक्सचेंज कर सकते हैं, n को इधर और m को इधर लिख सकते हैं, तो सिमिलरली अभी अपन यहाँ पे क्या करेंगे, ये वाला जो पावर है ना उसको अपन पहले लिखेंगे और 2 को बाद में लिखेंगे, तो ये हो जाएगा 5 टू द पावर लॉग ऑफ sec x बेस में 5 और जो 2 था ना उसको आप बाद में लिखो, सो होल रेस टू पावर 2। ओके, माइनस सिमिलरली यहाँ पर भी ऐसा ही 4 एज इट इज, ये वाले पावर को आप पहले लिखो और जो 2 है उसको आप बाद में लिखो। ऑलराइट, अभी देखो ये जो है ये वाले फॉर्म में आ गया, a log x बेस में a, 5 log of sec x बेस में 5, ठीक है, 5 5 है a a, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, log के साथ में क्या है sec x, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी sec x, ठीक है, होल रेस टू पावर स्क्वायर है तो ये स्क्वायर एज इट इज, sec x का होल स्क्वायर एज इट इज, माइनस सिमिलरली यहाँ पर भी सेम, ठीक है, 4 log 4 tan x है तो इसकी वैल्यू आ जाएगी tan x, ठीक है, और ये होल स्क्वायर का स्क्वायर एज इट इज, तो ये sec x square minus tan x square, alright?
तो इसको अपन sec स्क्वायर एक्स माइनस टैन स्क्वायर एक्स लिख सकते हैं, ठीक है। sec x होल स्क्वायर को अपन sec स्क्वायर एक्स माइनस टैन स्क्वायर एक्स ऐसा लिख सकते हैं। अभी अपने को पता है sec स्क्वायर एक्स माइनस टैन स्क्वायर एक्स इज वन, ठीक है, आइडेंटिटी है sec स्क्वायर एक्स माइनस टैन स्क्वायर एक्स इज वन, ओके। इसको आप शफल करके ऐसा भी लिख सकते हैं, sec स्क्वायर एक्स माइनस टैन स्क्वायर एक्स इक्वल टू वन। सो ये sec स्क्वायर एक्स माइनस टैन स्क्वायर एक्स इक्वल टू वन आ गया, y इक्वल टू वन। नाउ डिफरेंशिएटेड, डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू x, y का होगा dy बाय dx, 1 इज कॉन्स्टेंट, सो कॉन्स्टेंट का डेरिवेटिव इज 0। ऑलराइट, सो दिस इज अवर आंसर। ओके, सो नाउ फाइनली क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 है x स्क्वायर प्लस 2 होल रेज टू पावर 4 अपॉन रूट x स्क्वायर माइनस 5, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3 का। इसको आप y ले लो, y इक्वल्स टू ये पूरा एज इट इज। देखो यहाँ पर एक फंक्शन है, यहाँ पर एक फंक्शन है, तो अपन u by v रूल यूज कर सकते हैं, राइट। सो लेट्स डिफरेंशिएटेड, डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू x, y का होगा dy by dx इक्वल्स टू अभी u by v रूल। तो ये u है और ये v है, तो v into derivative of u minus u into derivative of v upon v square, alright? अभी ये as it is, इसका derivative लो, x raised to power n के form में, power सामने आएगा, तो 4 x square plus 2 whole cube, ठीक है, 4 minus 1 is 3, ठीक है, x raised to power n के form में, तो power सामने आया, और यहाँ पे 4 minus 1 is 3, okay? अभी यहाँ पर x नहीं है, x square plus 2 है, तो उसका डेरिवेटिव लो, x square का डेरिवेटिव इज 2x plus 2 is constant, minus ये वाला as it is, इसका भी डेरिवेटिव लो, तो ये root x के फॉर्म में है, तो root x का डेरिवेटिव इज 1 upon 2 root x, तो ये होएगा 1 upon 2 root x square minus 5, alright? अभी यहाँ पर देखो x नहीं है, x square minus 5 है, तो उसका डेरिवेटिव लो, x square का डेरिवेटिव इज 2x, माइनस फाइव इज कॉन्स्टेंट अपॉन यहाँ पे ये स्क्वायर और रूट कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस फाइव ही बचेगा, ठीक है। अभी की जो स्टेप है आगे की उसको आप अच्छे से ध्यान दो। यहाँ पर अपन ये टू और ये टू कैंसिल कर देंगे, ऑलराइट, ठीक है। ये एक टर्म है माइनस ये एक टर्म है, और इसके डिनोमिनेटर में रूट एक्स स्क्वायर माइनस फाइव है, तो यहाँ पर ना आप रूट एक्स स्क्वायर माइनस फाइव को एलसीएम लो, ठीक है। तो रूट एक्स स्क्वायर माइनस फाइव को अपन एलसीएम ले लेंगे, तो इधर अपने को रूट एक्स स्क्वायर माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो रूट एक्स स्क्वायर माइनस फाइव इंटू रूट एक्स स्क्वायर माइनस फाइव ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस फाइव, ठीक है। फोर इंटू टू एक्स इज एट एक्स, एक्स स्क्वायर प्लस टू होल क्यूब ये एज इट इज, माइनस यहाँ पे बचेगा एक्स स्क्वायर प्लस टू होल रेज टू पावर फोर, और ये टू टू कैंसिल हो गया, यहाँ पे एक्स बचा, तो ये एक्स एज इट इज, ठीक है। एलसीएम क्या था अपना, रूट एक्स स्क्वायर माइनस फाइव, और ये जो था ना ये ऊपर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा x स्क्वायर माइनस फाइव रूट x स्क्वायर माइनस फाइव। आई होप इट इज क्लियर, ठीक है। अभी नेक्स्ट स्टेप में देखो, यहाँ पर और यहाँ पर आपको कुछ कॉमन दिख रहा, जैसे देखो यहाँ पर 8x है और यहाँ पर x है, तो अपन x कॉमन ले सकते, और यहाँ पर है एक्स स्क्वायर प्लस टू होल क्यूब है, और यहाँ पर है एक्स स्क्वायर प्लस टू रेज टू पावर फोर है, तो अपन एक्स स्क्वायर प्लस टू होल क्यूब कॉमन ले सकते हैं, ठीक है। तो x x square plus 2 whole cube common लो, तो इधर क्या बचेगा, इधर खाली 8 बचेगा, 8 और x square minus 5 बचेगा, तो 8 x square minus 5 minus इधर क्या बचेगा x square plus 2, ठीक है, raised to power 4 है ना, अपने cube common लिए थे, तो x square plus 2 upon ये x square minus 5 और ये root x square minus 5 है, तो रूट एक्स स्क्वायर माइनस फाइव को अपन एक्स स्क्वायर माइनस फाइव रेज टू पावर वन अपॉन टू लिख सकते हैं, ठीक है। सो वी आर वेरी क्लोज टू अवर आंसर नाउ, ये वाला एज इट इज, ठीक है। अभी यहाँ पे मैंने थोड़ा डायरेक्टली किया, इसको आप ब्रैकेट को ओपन करो, तो ये क्या होगा, एट एक्स स्क्वायर माइनस फोर्टी माइनस एक्स स्क्वायर माइनस टू, ठीक है। तो उसको आप सॉल्व करेंगे, एट एक्स स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर तो ये होगा सेवन एक्स स्क्वायर, और ये माइनस फोर्टी माइनस टू ये होगा माइनस फोर्टी टू, ऑलराइट, ये वाला एज इट इज। और ये देखो x रेज टू पावर n इंटू x रेज टू पावर m क्या होता है, x रेज टू पावर n प्लस n, बेस से हमें पावर को ऐड कर देंगे, सो 1 प्लस 1 बाय 2 इज 3 बाय 2, तो ये हो जाएगा x स्क्वायर माइनस 5 होल रेज टू पावर 3 बाय 2, ऑलराइट।
So this is our final answer as per the textbook. If you find this video helpful, please share it with your friends, subscribe our channel. Thank you so much for watching.